आप ये जो सेट देख रहे हो पैनासोनिक का TH24D 400DX का बोर्ड है। इसमें पिक्चर ओके है, नो साउंड है। इसका जो म्यूट पिन है इसमें कोई भी वोल्टेज नहीं है। मैं इसको क्या करेगा, इसका ये जो म्यूट का जो ट्रांजिस्टर है इसमें कोई भी वोल्टेज नहीं है। आप देख रहे हो, देखो देखो जी सर, चलो ये जो म्यूट पिन है यहाँ पे कोई वोल्टेज नहीं है। हम क्या करेंगे, इसका जो म्यूट का जो ट्रांजिस्टर है वो ओपन कर देंगे। इसके बाद इसका क्या रिजल्ट है आपको मैं बताएंगे। सर जी देख लो, इसका जो म्यूट का जो ट्रांजिस्टर में ओपन कर दिया। इसके बाद इसको क्या वोल्टेज मिले कि नहीं मिले आपको मैं मीटर पे देखाएंगे। इसके म्यूट में कोई भी वोल्टेज नहीं था। आप देख लो इसका म्यूट पिन में 9.588 वोल्ट, लगभग 10 वोल्ट आ गया। या आप इसको ऑडियो देख के चेक करता हूँ इसका इसमें ऑडियो है ये नहीं।